जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा हाउ मेनी टाइम द की ऑफ टाइपराइटर हैव टू बी प्रेस्ड इन ऑर्डर टू राइट नंबर फ्रॉम 1 to 1 to 1346। यानी एग्जामिनर ने क्या कहा, एक टाइपराइटर पे की टाइप करनी है और जो की टाइप करनी है वो करनी है, राइट नंबर लिखने हैं, वो 121 से लेकर 1346 तक नंबर लिखने हैं। तो एग्जामिनर पूछ रहा है कि कितनी बार की को टाइप करना पड़ा होगा, की को दबाना पड़ा होगा। तो देखिए ये 121 है, तो 3 डिजिट के जो सबसे ज्यादा नंबर होते हैं वो कितने होते हैं, 100 से लेकर आपका 999 तक होते हैं। 999 में से अगर मैं यहाँ से 121 माइनस करूँ तो मुझे एक जोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ से डायरेक्टली मैं 120 माइनस कर देता हूँ एक छोड़कर, क्योंकि मुझे 121 से चाहिए। तो इसका मतलब कितना होगा आपका 9, और ये कितना हो जाएगा आपका, ये 9, ये आपका कितना 7, और ये कितना हो जाएगा 8, यानी कि 879 बार उसको टाइप राइटर को दबाना पड़ा होगा। बट हर नंबर के अंदर कितने लेटर हैं, कितने नंबर है, 3, तो उसे मुझे 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो 9 तिया 27 हो गया, 7 तिया 21 हो गया, 21 22 23 3, 8 तिया 24 और 2 26, यानी कि 121 से लेकर 99 तक 999 तक मुझे जो की टाइपराइटर दबाना पड़ा होगा वो कितनी बार दबाना पड़ेगा, 26 37 2637। अब बात करते हैं 99 से आगे, तो ये होगा मेरे पास में 1000 और ये मेरे को 1346। तो इन दोनों का डिफरेंस करूंगा तो कितना बार दबाना पड़ेगा, 346। इन दोनों का डिफरेंस किया तो मैंने इसको तो काउंट नहीं किया होगा, इसको मुझे एक बार और काउंट करना पड़ेगा। तो ये मेरे पास होगा 347, यानी 347 बार मुझे दबाना पड़ा होगा 4 डिजिट के नंबर को लिखने के लिए। तो यहां लिख लेता हूं मैं 347, बट इसके अंदर डिजिट कितने थे मेरे पास में 4, तो मैं 4 से मल्टीप्लाई करूंगा, 7 चौक 28, 16 17 18 12 और एक 13, इनको मैं ऐड करूंगा तो 7 14 15, 8 4 12, 6 3 9 0, 3 और एक 4, यानी कि 4025, यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।